ପାଟଣା ବନାଞ୍ଚଳ 26 ଟିକିଆ ହାତୀପଲ ଗ୍ରାମବାସୀ 4 ଦିନ ଧରି ଭୟଭୀତ ଅବସ୍ଥାରେ ଅଛନ୍ତି। ଏହି ହାତୀପଲ ବିଳମ୍ବିତ ରାତିରେ ମିର୍ଗି ଖୋଜି ଡୁମ୍ବୁରିଆ ମଙ୍ଗଳପୁର ଓ କୁଣ୍ଡଳା ଅଞ୍ଚଳରେ ବ୍ୟାପକ ଫସଲ ନଷ୍ଟ କରିଥିବା ଜଣାପଡ଼ିଛି। ହାତୀପଲ ବଡ଼ନୂଆଗାଁ ଗ୍ରାମରେ 2ଟି, ଫୁଲପାହାଡ଼ି ଗ୍ରାମରେ 1ଟିଏ ଓ କୁଣ୍ଡଳା ଗ୍ରାମରେ 2ଟି ଘର ଭାଙ୍ଗି ଧାନ ଚାଉଳ ନଷ୍ଟ କରିଛନ୍ତି। ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର କ୍ଷୟକ୍ଷତି ଆକଳନ କରି କ୍ଷତିପୂରଣ ଦେବା ସହ ହାତୀପଲକୁ ଘଉଡ଼ାଇବାକୁ ଗ୍ରାମବାସୀ ବନ ବିଭାଗ ପାଖରେ ଦାବି କରିଛନ୍ତି। रंजन बारिकों रिपोर्ट केन्दुझर टाइम्स। टिकेश्वर महंत भारप्राप्त वनांचल अधिकारी पाटना आपड़ कहते जे ना आम फोन कले उठाऊ ना कि आम जा मानते रोना बोले यहाँ मिछ कथा आम निश्चिंत भाव जाऊँ मुझे मनिटरिंग कर जो गज साथी अच्छा 10 जन से जाऊँगी आम जो स्क्वाड पिला जी अच्छा 14 जन जाऊँगी से समस्त जाऊँगी जाकि हाथी घोड़ा कथा तो आम कहबूनी हाथी को एक्चुअली हाथीर गतिपथ एक्चुअली नियंत्रण करूँ आमको किसी प्रतिबंधक आम सृष्टि कर गाँ लोक कहीं ये पाखापाखि सब गाँ अच्छी तेणु जो जिते बेलू आम गोटे पटे जब हाथी जाऊँच सामना पटू हाथी को प्रतिरोध कराऊँ तो 26टी हाथी अच्छा और 26टी हाथी भितर आम 5टी अच्छा दंता अच्छा माई 11टी अच्छा और छुआ 10टी हाथी अच्छा गतकाली आमर 5टी घर आम भांगी ता सहित किसी पाचेरी आउ किसी कोबी फसल और धान फसल फलारू मैंने नष्ट कर सेक्शन बचनी नदी पार ही काली बड़ नुआ गाँव 2टी घर भांगी घर और पाचेरी फुल पहाड़ी गाँव में जड़े व्यक्ति घर भांगी और कुंडुला 2 जन गोटे अनुकंपा आप अच्छी आम तुरंत क्षतिपूरण देवार व्यवस्था करें जाकि लोक पाखु आम दरखास्त ग्रहण कर परिचय पत्र आनी केमती यथाशीघ्र से पाइपर क्षतिपूरण पाइपर सचेतनता सृष्टि आम प्रचार भी कर गाँव में हाथी को न गौड़ाई मद हांडिया न रखापी आमको सहयोग करने बारंबार निवेदन हाथी को घोड़ाई देखो आमर तो ये जी अच्छा आम पारा स्क्वाड अच्छा आम जो गज साथी अच्छा समस्ते अच्छा 14 जन अच्छा आम पारा स्क्वाड अच्छा गज साथी 10 जन अच्छा सहित आमर ये जो जी अच्छा फरेस्टर अच्छा फरेस्ट गार्ड अच्छा से आसुँच व्यतीत डिविजन आम जो एपीआर फोर्स आसुँच डिविजन गोटे स्क्वाड मो भक्तिर शक्ति मो विश्वास शक्ति मो सकाळर आरंभ भक्त और भक्तिर मापकाठी गुप्त गंगा अगरबत्ती प्रति घरर प्रिय अगरबत्ती।